ब्रेकिंग न्यूज देवघर झारखंड से बड़ी खबर देवघर के रोड एक बड़ा हादसा हो गया। यहाँ एक तेज रफ्तार ट्रक और पैसेंजर ट्रेन के बीच जोरदार टक्कर हो गई। हादसे में पास से गुजर रही एक बाइक भी ट्रक के नीचे दब गई। स्थानीय लोगों के मुताबिक टक्कर इतनी जोरदार मच गई इस दुर्घटना में कम से कम 2 लोग गंभीर रूप घायल बताए जा रहे हैं, जिन्हें तुरंत इलाज के लिए अस्पताल भेजा गया है। मौके पर पुलिस और प्रशासन की टीम पहुंच चुकी है और पूरे मामले की जांच जारी है। हम आपको लगातार अपडेट देते रहेंगे। ऐसा ही अपडेट के लिए फॉलो करें चांद JCB 60। गया ट्रक में मार दिया ट्रक। हाँ हाँ हाँ, ट्रक